हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। गाइस, यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ एक बच्चों का सिरप लेके आई हूँ जिसका नाम है जी ब्रिटनल टर्ब्यूलाइन सल्फेट सिरप है। ये हमारे पास सिलेक्टिव ब्रोनोकेयर्स फॉर्स एस्थमा क्रोनिक ब्रोंकाइस एम्फिलिसीमिया। आप लोगों को समझ तो आ गई होगी कि ये सिरप किस लिए है। ये हमारे जो है फेफड़ों के लिए है, फेफड़ों का सिरप, जैसे कि खांसी वगैरह के लिए है। गाइस, इसकी मैं डिटेल्स आप लोगों को बताऊँ कितने साल के बच्चों को ये देना चाहिए अभी नेक्स्ट वीडियो में, तो देखते रहिए रिव्यू एंड आइडिया।